तो गाइस आखिरी बार हम लोग अलविदा कर देते हैं वाटरफॉल को, जो देखने में बहुत ही ज़्यादा शानदार और मज़ा आ गया। बहुत बहुत जितना बोल सकते हैं ना उतना बहुत ज़्यादा मज़ा आया इधर रहने में, मतलब नहाने में, एंजॉय करने में, सब कुछ देख सकते हो। अभी भी लोग बहुत ज़्यादा लोग हैं, अभी आए ही जा रहे हैं बहुत सारे लोग। एंजॉय करने का एक नंबर जगह है भाई। इसका रास्ता तो और भी ज़्यादा खतरनाक, जितना आप लोग को दिखा सकता था दिखा दिया। अभी भी देख सकते हो कैसा रास्ता है। ऐसे रास्ते को पार करके मतलब अपने को निकलना पड़ता है, देख सकते हो। एक नंबर जगह है भाई, एक नंबर जगह। फैमिली के साथ, फ्रेंड के साथ, गर्लफ्रेंड के साथ, सबके साथ आ सकते हो यहाँ पे, आके एंजॉय कर सकते हो। तो आओ और एंजॉय करो, एंजॉय।